वालेकुम फ्रेंड्स, हाजिर हैं एक नए व्लॉग के साथ। और पहले हम स्टार्ट करते हैं हमारी अल्फ़ा के साथ। दोस्तों अभी इसने बच्चे देने हैं, फिर हम उनके साथ भी खेला करेंगे। ये कहीं से आ गई थी हमारे पास और तब इसकी यानी कि काफ़ी अच्छी हालत थी। अभी तो मैली हुई है, इसको नहलाएंगे। अभी देखे ना मिट्टी में फिर रही है। जहाँ ये पहले होती थी ना, तो वहाँ पर मेरे ख्याल में रूम में ही थी। अभी यहाँ पे खुले यानी कि आज़ाद घूमती है, तो इसलिए थोड़ी मैली भी है यहाँ पे, लेकिन एंजॉय काफ़ी करती है। ये मैंने टर्की बर्ड्स भी खुले छोड़े हुए हैं। डांस कर रहा है। ओह माशाल्लाह। यहाँ थोड़ी घास पड़ी है, मैं सोच रहा हूँ थोड़ा बकरों को भी डाल देते हैं। टर्की बर्ड्स के लिए ली थी। चलो आ जाओ। एक छोटा शैतान फंसा हुआ है, इसको निकालते हैं। दोस्तों मारता है ये। इनके सींगों में ना कीड़े होते हैं, यानी इसमें कीड़ा है। अल्लाह की तरफ से सींगों में होते हैं कीड़े, इनको मुतहर्रिक करने के लिए 24 घंटे अलर्ट ही रहते हैं। अब इसका मोड़ नहीं है, खा रहा पट्टे है। ये देखें बुर्ज खलीफा पे बैठे हुए हैं। तो ये दोस्तों शाम को ऊपर चढ़ गया था दीवारों पे ना, और बड़ी मुश्किल से इसको उतारा था। और रात को इन दोनों की फाइट हुई है, मूचू की और इस चूचू की। घास खा रहे हैं यहाँ पे। डे टाइम बढ़ गया और नाइट टाइम कम हो गया, तो इसीलिए अब ये भी स्टार्ट करेंगे ब्रीडिंग। देखे ना ज़्यादा से ज़्यादा घास खा रहे हैं, इसी की निशानी है। जब इन्होंने अंडे देने होते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्ज़ा खाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीनरी खाते हैं। जितनी इनटेक होगी ग्रीनरी की, उतने फर्टाइल एग्स। वैसे फर्टिलिटी ग्रीनरी पे डिपेंड नहीं करती, लेकिन फिर भी इनके हेल्दी एग्स होते हैं, ये कह सकते हैं। ये भी आ गया। ये एलोवेरा यहाँ पे रखी थी, तो ये काफ़ी ख़राब हो रही है। इसको भी कहीं बेचेंगे। देखा ना सारे एलोवेरा साइड पे लगा लेते हैं। टर्कियों का घर है। बेहतर करेंगे। अभी दिखाता हूँ ज़रा कि कहाँ पर इनका पिंजरा बनाना है। हो दोस्तों, ये यहाँ से स्टार्ट होगा, इधर से स्टार्ट होगा
और वहाँ पर एंड होगा जो पैक वॉल है, वहाँ पर इतना बड़ा पिंजरा बनाना है। बीच में सोचेंगे पार्टीशन की, वाइटर की बर्ड्स अलग कर देंगे, ब्लैक का अलग। और ये देखिए, अभी बल्कि इसका राज रहने दीजिए, नेक्स्ट व्लॉग में बताएंगे इसका। तो यहाँ पर बनेगा इनका पिंजरा। यहाँ पर अक्सर आते रहते हैं। और यहाँ पे देखें ना, यहाँ पे बजरी खाते हैं ये वाली, इसमें मेरे ख्याल से कैल्शियम होता है, कैल्शियम की कमी को भी पूरा करता है। तो ये यहाँ से मैंने ख़त्म की थी बेल, फिर से बढ़ती जा रही है, बहुत ज़्यादा थी, पूरे एरिया को कवर किया हुआ था इसने, तो इसको ख़त्म करवाया था, फिर से शुरू हो गई है। चलें दोस्तों, अभी टर्की बर्ड्स दिखाते हैं, फिनिशिंग करते हैं। ग्रीटिंग्स हो गई थी, एंडिंग पॉइंट। मैंने इसके सामने पाँव किया हुआ है, पाँव पे मारता है बचपन से, यानी कि ये इसकी रखते हैं। एंगल इसने यहीं कर किया हुआ है, देखें देखें, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। बस शुरू हो गए हैं इसके काम। ये देखें, अब्बा जी भी साथ ही आ गए हैं। पूरी नज़र रखी है उसने अपने बेटे पे। मिस्टर छोटा शैतान मज़े से खा रहे हैं पट्टे। चलें दोस्तों, ये था आज हमारा व्लॉग, आज का व्लॉग। और आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दुआ में याद रखिएगा और थोड़ा सपोर्ट कीजिएगा। इन व्लॉग्स को थोड़ा लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।